और जापान के पीएम शिंजो एबे ने गुरुवार को गुजरात के अहमदाबाद में बुलेट ट्रेन की नींव रखी। इस ऐतिहासिक मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि रफ्तार ही विकास का प्रतीक है। आपको बता दें कि 15 अगस्त 2022 तक सरकार ने बुलेट ट्रेन चलाने की बात रखी है। इस प्रोजेक्ट को जापान में 88,000 करोड़ की लोन सिर्फ 0.1% के दर पर दिया गया है। गुजरात के दौरे पर आए जापान के पीएम शिंजो एबे के साथ मिलकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुरुवार को देश की पहले बुलेट ट्रेन का आधारशिला रखी। इसके बाद दोनों के बीच शिखर बैठक हुई, जिसमें रणनीतिक मामलों में भी भारत और जापान की दोस्ती फास्ट ट्रैक पर दौड़ती नजर आई। भारत और जापान ने बैठक के बाद जारी संयुक्त बयान में जहां पाकिस्तान में पल रहे आतंकी संगठनों की खिंचाई की, वहीं चीन को समुद्री आवाजाही में बाधा पहुंचाने के लिए इशारों में चेताया। बुलेट ट्रेन जो कि अहमदाबाद से मुंबई की ओर चल रही है, उसको बहुत ही अच्छी तरीके से डिज़ाइन किया गया है। इसमें 13 से 16 कोचेज़ होंगे, जिसमें 731 सीटें होंगी। इस बुलेट ट्रेन की खास बात यह है कि ये एलिवेटेड है, अंडरग्राउंड है एंड अंडर सी में भी चल सकती है। अहमदाबाद से मुंबई जाने में आम ट्रेन को लगभग 8 घंटे की समय लगती है, लेकिन बुलेट ट्रेन आने के बाद यह समय आधे से भी कम यानी 3 घंटे में तय करेगी। और आपको बता दें कि यह लगभग 300 किलोमीटर पर आवर की स्पीड में चलने की संभावना है। कैमरा पर्सन निखिल कुमार के साथ मैं बाबरली यानी। आइए आज हम आपको बताते हैं बुलेट ट्रेन में जो सुविधाएं दी गई है। बुलेट ट्रेन की सीट इस बार कुछ इस तरह से बनाई गई है कि आप पूरी बॉडी को अच्छे से रिलैक्स करके उसमें बैठ सकते हैं। साथ ही साथ हैंड रेस्ट की जगह वहाँ एक छोटा बॉक्स बना है, जिसमें आप अपना सामान रख सकते हैं। इतना ही नहीं, बच्चों के लिए इस बार खास तौर पे बुलेट ट्रेन में सुविधाएं दी गई है, जैसे कि बच्चों को दूध पिलाने के लिए उसमें एक अलग से कमरा दिया गया है, बच्चों का डायपर चेंज करने के लिए अलग से टेबल दी गई है और एक छोटा सा अलग बेसिन बना है जिसमें बच्चों को वॉश किया जा सकता है। और आदमियों और महिलाओं के लिए अलग अलग सेपरेट वॉशरूम्स दिए गए हैं, जिसमें बड़े बड़े 3 मिरर लगे हैं। कैमरामैन अनीश के साथ मैं रुचि मालपानी, आप देख रहे हैं यान न्यूज़। 2 घंटे में अहमदाबाद से मुंबई तक का सफ़र, वो भी सिर्फ ट्रेन से। भारत यह सपना कई सालों से देख रहा है। अहमदाबाद से मुंबई तक के बीच बुलेट ट्रेन जो दौड़ रही है वो 508 किलोमीटर की दूरी तय करेगी, जिसमें 12 स्टेशन शामिल होंगे। यह सिर्फ 2 घंटे और 58 मिनट में ही तय कर लेगी। रेलवे मंत्रालय की तरफ से यह साफ कर दिया गया है कि इसके ट्रैक के लिए ज़मीन का अधिग्रहण पूरा कर लिया गया है। हालांकि इसमें ज़्यादा दिक्कत सामने नहीं आई है, क्योंकि अहमदाबाद से मुंबई तक के बीच का ट्रैक का 2% ही सिर्फ ज़मीन पर दौड़ेगा। बाकी या तो एलिवेटेड होगा या फिर सुरंगों के अंदर से होकर गुजरेगी। पीएम मोदी और जापान के पीएम शिंजो एबे सबसे पहले साबरमती आश्रम गए, जहां पे उन्होंने बापू की मूर्ति पर फूल अर्पण किया। उसके बाद ही वह सीधा सिद्दी सैयद मस्जिद के लिए रवाना हो गए, जिसके बाद उन्होंने अहमदाबाद में बुलेट ट्रेन की नींव रखी। बुलेट ट्रेन जो सभी के सपनों और जुबान से जुड़ा हो, वो बुलेट ट्रेन अब हमारे भारत में बनने वाला है। आपको बता दें, हमारे भारत में जो बुलेट ट्रेन बनने वाला है, उसमें जो पैसा इन्वेस्ट कर रहा है वो जापान है। आप सभी लोग जानते हैं जापान में सबसे पहले बुलेट ट्रेन बना था और करीब 98,000 करोड़ भारत के बुलेट ट्रेन पर जापान इन्वेस्ट कर रहा है और उसका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो सिर्फ 0.5% होगी। बुलेट ट्रेन की नींव रख दी गई है। आपको बता दें कि 15 अगस्त 2022 को बुलेट ट्रेन इंडिया में रिलीज़ हो जाएगी। आपको ये भी बता दें कि एक सवाल यहाँ पे सरकार से हमें पूछना है कि जिस देश में आम ट्रेनों की हालत पस्त है, उस देश में क्या बुलेट ट्रेन जैसी ट्रेन कामयाब हो पाएगी। अब आपको ये भी बता देते हैं कि पिछले 2 महीनों में 4 बड़े रेल हादसे हुए हैं, जहाँ पर उत्कल एक्सप्रेस उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर में पलट गई थी, वहीं दूसरी ओर कैफियत एक्सप्रेस भी उत्तर प्रदेश में ही पलट गई। ऐसे में सरकार से एक और बड़ा सवाल उठता है कि जब सरकार इन आम ट्रेनों को ही चलाने में असक्षम है, तो क्या बुलेट ट्रेन जैसी बड़ी ट्रेन को चलाने में सक्षम हो पाएगी। कैमरामैन अनीश के साथ मैं अनुश्रुति, यान न्यूज़। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बुलेट ट्रेन का शिलान्यास कर दिया, लेकिन देखना अब ये होगा कि ये बुलेट ट्रेन चल पाती है कि नहीं चल पाती। बहुत सारे सवालों के साथ हम मौजूद हैं आपके साथ। ये बुलेट ट्रेन अपनी रफ्तार से चलती है कि नहीं चलती है, इसे मेंटेन कर पाती है कि नहीं कर पाती है सरकार, ये देखना बहुत दिलचस्प होगा।